Assalamu alaikum. Hello everyone. Welcome back to my channel. Today we are doing something a little different. A full 12 hours productive day in my life from 6 a.m. right through the evening, and I'll be sharing how I juggle my work from home job and my studies and keeping myself fueled with healthy foods. Plus, there is a little unboxing surprise later as well. So, every productive day for me starts with intention, fajr, a few minutes of quiet dhikr, and setting my mind right for the day ahead. This spiritual grounding is essential because before the hustle begins. Breakfast is a non negotiable for me, especially when I know I have a long, demanding work today. So, today I'm going to have some oats, and also, I also had papaya as well. And I just got this chia seeds as well. These are really helpful and very healthy. So basically ये जो हो है chia seeds, these are rich in omega 3 fatty acids. And जो omega 3 fatty acid होता है, it's very crucial for brain health. And it's also an excellent source of fiber. एंड अगर आप 2 टेबल स्पून एक वाटर में भिगो के रात को रख के सुबह मॉर्निंग में खाओगे, इट विल बी वेरी हेल्पफुल. एंड इवन इससे डाइजेस्टिव हेल्थ जो होती है वो भी एड होती है. बावल मूवमेंट्स इससे इम्प्रूव होती है. एंड प्लस आपके जो ब्लड शुगर लेवल्स हैं वो कंट्रोल रहते हैं. And even what you call raisins are very good source of energy, rich in fiber. And इसमें काफ़ी vitamins and minerals भी पाए जाते हैं, जैसे कि आयरन, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, कॉपर एंड मैग्नीज. एंड इससे बोन हेल्थ भी काफ़ी इम्प्रूव होती है. अगर आप इसको रात को भिगो के रखोगे पानी में, एंड देन यू विल हैव इट इन द मॉर्निंग, इट विल ऑल्सो गिव यू लाइक, इससे आपकी जो स्किन है वो ग्लो करती है. एंड इससे इवन ये नेचुरल स्वीटनर है. थोड़ा सा मुझे इसका टेस्ट पसंद नहीं है, बट आई ओरल हेल्थ के लिए भी अच्छा रहता है. तो आई टेक इट ऑन नॉट ऑन रेगुलर बेसिस, जब जब मुझे याद रहता है तब मैं लेती हूँ. सो अभी तो मैंने इसको टेबल पे ही रखा है, सो दैट आई रिमेंबर दिस, मेरे दिमाग में रहे एंड मैं इसको यूँ कंज्यूम करूँ. लाइक अच्छा है ना, लाइक अगर आप पानी पी रहे हो 3 लीटर्स 2 लीटर पर डे, सो इट इज़ गुड. लाइक अगर आप उसमें कुछ डाल के पी रहे हो, लाइक आपकी बॉडी को कुछ अदर वाइटामिन मिनरल्स भी मिल रहे हैं, एंड साथ साथ में आप पानी भी हाइड्रेटेड भी रह रहे हो. सो दिस इज़ व्हाट आई एम डूइंग लेटली, सो दैट मैं कुछ मिनरल्स भी ले रही हूँ, सो दैट मेरी ओवरऑल हेल्थ इम्प्रूव हो. बिकॉज अगर आप एग्ज़ाम के लिए भी प्रिपरेशन कर रहे हो, एंड इवन यू आर वर्किंग फ्रॉम होम एज वेल, एंड यू हैव अदर गोल्स एज वेल, सो you need to take care of your body. So this is what I do on regular basis. Plus I'm trying to have, मतलब जो शुगर आपका है, जैसे नॉर्मल हम शुगर लेते हैं चाय वगैरह में, वो मैं काफ़ी अवॉइड कर रही हूँ. चॉकलेट्स आई एम अवॉइडिंग दीज डेज बिकॉज वो काफ़ी हेवी हो जाता है. एंड जो शिया सीड्स है, दीज आर ऑल्सो वेरी हेल्पफुल. देन मैंने कुछ पार्सल रिसीव किए थे, जिसमें से पहले मैंने प्लम का बॉडी लोशन लिया था. इट इज़ एन SPF बेस्ड सनस्क्रीन, जिसमें SPF प्लस PA+++ है. प्लस आई रियली लाइक दिस. मैंने वाटर टिंट लाइक काफ़ी अच्छा है, मैंने काफ़ी रिव्यूज़ अच्छे सुने थे इसके बारे में, सो आई वांटेड टू ऑर्डर दिस एज वेल. एंड कुछ और पार्सल्स भी थे. इसका जो टेंट का जो फॉर्मूला है, इट्स वेरी इजी टू अप्लाई. काफ़ी ट्रिकी है बिगिनर्स के लिए. एंड इसमें जो शेड्स आती है वो काफ़ी वाइब्रेंट है. जैसे ये वाला जो मैंने लिया है, इट्स वेरी वाइब्रेंट एंड अच्छा लगता है. नेचुरल स्टेन आता है. इवन माई सिस्टर वॉज आस्किंग मी कि क्या लगाया है, एंड शी टोल्ड मी दैट आई थॉट यू तुम ब्लश कर रही हो शायद. सो इट नेचुरल स्टेन देता है एंड ट्रांसफ़र नहीं होता है. हाँ, थोड़ा सा हाथों में लग जाता है वाइल यू आर अप्लाइंग इट. एंड इवन इट डज नॉट नीड री एप्लीकेशन. लाइक मैंने सुबह लगाया था, फिर उसके बाद जब मैंने मुँह धोया तब तक था मतलब मेरे चेहरे पे. थोड़ा सा ड्राइंग था. सेंट इसकी थोड़ी फ्रूटी है, एंड आई थिंक वैल्यू फॉर मनी है. आई हैव
got this Mars lipstick. I don't know, I like nude shades a lot. मतलब usually I don't like lipsticks, but nude shades surprisingly मेरे लिए काफ़ी अच्छा रहता है, like मेरे चेहरे पे vibrant feel आती है. So it has a creamy satin like finish and अच्छा है, like, and even it's extremely affordable. Has Then it has other product that is Plum's niacinamide serum. So basically इसमें key ingredients जो है वो niacinamide है and vitamin B3 है. एंड इसके जो बेनिफिट्स हैं दैट इज़ रिड्यूसिंग ब्लेमिशेस एंड एक्ने मार्क्स. प्लस इसमें कहा गया मिनिमाइज करता है पोर्स को, ऑयल कंट्रोल करता है, स्ट्रेंथन करता है स्किन बैरियर को. सो मेरा स्किन बैरियर काफ़ी टाइम से जो है डैमेज हो गया, सो आई थॉट इट विल बी अ गुड ऑप्शन. देन आई गॉट दीज चेरीज़. चेरीज़ भी काफ़ी रिच होती है न्यूट्रिएंट्स में. इसमें काफ़ी एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं. एंड टू बी ऑनेस्ट मैंने ऐसे चेरीज़ पहली बार देखे हैं जिसमें इतने सारे, लाइक एक गुच्छे में इतने सारे चेरीज़ थे. मैंने यूजुअली 2 देखे हैं, 3 देखे हैं, बट इतने सारे, it was for the very first time I have seen such cherries. And also it has anti-inflammatory properties. प्लस इससे आपकी स्लीप क्वालिटी इम्प्रूव होती है. देन आई डिसाइडेड टू स्टडी एंड मेरा अपना स्टडी सेशन था. आई हैव सर्टन टारगेट्स फॉर दिस मंथ, सो आई जस्ट मेरे तो दिमाग में कि मुझे कंप्लीट करना है. देन आई ऑल्सो हैड सम पॉपकॉर्न टू मंच ऑन बिकॉज कभी कभी ऐसा लगता है कि कुछ चबा दे. सो आई गॉट दिस पॉपकॉर्न एंड enjoyed it while studying and working. So this was all about my day, productive day in my life where I was striving to eat healthy so that I stay healthy and stay positive. This routine is challenging but incredibly rewarding. I hope this gave you some inspiration for your own productive day.